बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर अयूब और आज मैं आपसे बात करूंगा स्नोरिंग के मुतालिक। मैं आपको बताऊंगा स्नोरिंग क्या होता है, इसके काजेस क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं और फिर उसके बाद में आपको इसका बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं स्नोरिंग क्या होता है। दोस्तों, अगर किसी को सांस के साथ बहुत तेज आवाज निकलने का प्रॉब्लम हो रात को सोते हुए या दिन को सोते हुए, तो इस कंडीशन को हम स्नोरिंग कहते हैं या खराटे लेना कहते हैं। और ये खराटे लेने के प्रॉब्लम या स्नोरिंग का प्रॉब्लम सांस में रुकावट की वजह से पेश आता है। और इसमें जो पेशेंट को दिक्कत पेश आती है वो तो आती ही है, लेकिन इसके रूम में सोने वाले लोग जो है वो इससे भी ज़्यादा परेशान होते हैं, जिनमें मेरा भी शुमार होता है। अगर किसी को स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो, कोई खराटे लेता हो, तो मुझे बिल्कुल नींद नहीं आती और मुझे रात भर जागना पड़ता है। तो ये था स्नोरिंग क्या होता है या खराटे क्या होते हैं। अब हम ये जान चुके हैं, तो अब हम जान लेते हैं कि इसके काजेज क्या होते हैं। दोस्तों, इसके काजेज में अगर आपको नेजल पॉलिप है तो आपको नेजल पॉलिप से मुराद होता है नाक में बदगोश्त होना। तो अगर आपको नेजल पॉलिप है तो आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपको नाक की एलर्जी है यानी नेजल एलर्जी है तो आपको खराटों का प्रॉब्लम, स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपको साइनस है तो आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपकी नींद पूरी नहीं हुई तो भी आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। इसके अलावा स्लीप पोजीशन यानी अगर आपके लेटने की पोजीशन ऐसी है जिसमें सांस में रुकावट हो रही है तो उससे भी आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये थे इसके काजेस। अब हम जान लेते हैं इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। तो इसके सिम्टम्स में सबसे पहला सिम्टम तो यही है, सबसे बड़ी अलामत तो यही है कि जब पेशेंट सोता है तो उसके सांस के साथ बहुत तेज लाउड जैसी आवाज़ निकलती है। तो इसके बाकी जो सिम्टम्स हैं उसमें ये होता है कि रात को बार बार आंख खुल जाती है, आंख खुलने की वजह से नींद पूरी नहीं होती और नींद ना पूरी होने की वजह से सुबह उठने पर सर में दर्द होता है, दिन भर सुस्ती रहती है। और इसमें जब सांस के साथ खराटे आते हैं, तेज लाउड जैसी आवाज़ निकलती है, सोने की पोजीशन ठीक नहीं होती, तो ऑक्सीजन की कमी भी हो सकती है, छाती में दर्द हो सकता है और ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से बाज़ औक़ात हार्ट अटैक भी हो सकता है। तो ये थे इसके सिम्टम्स। अब मैं आपको बताता हूँ इसका बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट। तो दोस्तों, इसकी सबसे पहली और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है ओपियम 200। अगर आपको खराटों के अलावा और कोई बीमारी ना हो तो ओपियम 200 बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको खराटे आते हों और लेकिन साथ में कब्ज़ रहती हो और साथ साथ 8-8 दिन पखाना ना आता हो तो भी ओपियम 200 बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ये आप सुबह शाम दिन में 2 बार लें, इससे आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम इंशाल्लाह हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं इसकी सेकंड मेडिसिन की तरफ, तो वो है लेमिनामाइनर 200। लेमिनामाइनर 200 आपने तब यूज़ करनी है अगर आपको नेजल पॉलिप है यानी नाक में बदगोश्त है और उसकी वजह से स्नोरिंग हो रही है, तो तब आप लेमिनामाइनर यूज़ करेंगे। इसके इस्तेमाल से आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा और साथ ही साथ जो नेजल पॉलिप है वो भी ठीक हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं इसकी थर्ड मेडिसिन की तरफ, तो वो है डल्कामारा 200। डल्कामारा 200 आपने तब यूज़ करनी है जब अगर आपको नाक बिल्कुल बंद हो जाता हो और मुंह खोलकर सांस लेना पड़ता हो। अगर आपको ऐसे सिम्टम्स मिलें और या बरसात के मौसम में आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम बढ़ जाता हो तो डल्कामारा 200 बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। ये आप सुबह शाम यूज़ करें, चंद दिनों के इस्तेमाल से ही आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम इंशाल्लाह हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं इसकी लास्ट मेडिसिन की तरफ, तो वो है फास्फोरस 200। अगर आपको स्नोरिंग का प्रॉब्लम है और आपको ठंडी चीज़ों की ज़्यादा ख्वाहिश होती है यानी बर्फ़ खाने की ख्वाहिश होती है, ठंडे मशरूबात पीने की ख्वाहिश होती है, आइसक्रीम खाने की ख्वाहिश होती है, तो फास्फोरस 200 आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ये आप हर हफ्ते में 1 बार यूज़ करें
और इसके इस्तेमाल से आपका स्नोरिंग का प्रॉब्लम, खराटे आने का प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब तक के लिए इतना ही, मिलेंगे इंशाल्लाह नई वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।